फेफड़े की दवाई। फ्रेंड्स, मुझे ना बहुत खांसी हो रही है, नज़ला ज़ुकाम भी हो रहा है साथ में। तो मैंने अपनी मम्मी से सिरप मांगा कि मुझे सिरप ला दो। तो मेरे फ्रिज में ना ये 2 सिरप थे, ठीक है। तो एक पर पिक्चर में कुछ नहीं बना है, सिंपल है, ठीक है, और इस पर ना पिक्चर बनी है। तो वो इस पिक्चर को देख के कहने लगी, इसे पी ले, इस पे ना फेफड़ा बना हुआ है, फेफड़ा। कहती ये है खांसी की दवाई, इस पे फेफड़ा बना हुआ है। आप देख सकते हैं इसके ऊपर लंग्स की पिक्चर है।